हेलो फ्रेंड्स, वेरी अर्ली गुड मॉर्निंग। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल सत्या पंजार। तो आज का सेकेंड ट्रिप होने वाला है होगनेकाल वाटरफॉल्स। तो चलिए लोकेशन में मिलते हैं। और हाँ गाइस, अगर मेरे लास्ट ट्रिप का वीडियो नहीं देखे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक जाकर चेक कर सकते हैं और वीडियो को वॉच कर सकते हैं। प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू। तो चलिए अब हम लोग लोकेशन में जाके मिलते हैं और वहाँ का होगनेकाल वाटरफॉल्स जो है उनका व्यू मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। एंड हाँ गाइस, कोई भी क्वेरीज होगा, कोई भी इंक्वायरीज होगा, आप मेरे को इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं और आप उसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। अगर आप ट्रिप करना चाहते हो तो जा सकते हैं। गाइस, लाइफ में क्या है, लाइफ में एंजॉय करो, एक ही लाइफ मिला है। तो चलिए हम लोग लोकेशन में मिलते हैं।